ठीक है लोगो बड़े सा तेरा तेरे चैनल ना आर्ट बने सा ठीक है हर एक शय ने इंटरनेट में कहीं नहीं डाल डाला उन्होंने हिसाब ना मैं पेमेंट दे मैं तेरा सारा काम मैं हाँ 25,000 रुपया महीना देते तेरा पूरा चैनल मैच ले करेक्ट इन्हें खपोना कोई फायदा ही कौन नहीं होता आगे वाल चिट्टे थी गए खाप खाप दू चैनल बना चैनल ये वीडियो चढ़ाना उससे ही चढ़ी करते ये तो बना मैं दे दूंगा एक ते 1000 सब्सक्राइबर ही थी गए उसके बाद वाच टाइम पूरे चला ओए गाना ले बांध कर नहीं करने चल सी मैं तो मच्छर बोया नहीं हो रहा तो ये तो ये यार बंदे फेल नहीं थी